I am Omar Farooq फ्रॉम बांग्लादेश। मुझे पहले ब्रीदिंग प्रॉब्लम होता था, सांस लेने में दिक्कत होता था और सोने में दिक्कत था आपको? सोने में दिक्कत होता था, मतलब पूरे रात में बहुत बार जगना पड़ता था, ऐसे ऐसे जग जाता, तो दिक्कत होता था। तो मैंने पारुल सेवाश्रम में डॉक्टर दिखाया, तो उसके बाद पता चला कि मेरा नाक की हड्डी थोड़ा टेढ़ा है, वो सांस नली छोटी है, कुछ है। उसके बाद स्लीप स्टडी करवाया। स्लीप स्टडी करवाने के बाद मैंने एक ऑपरेशन किया। वो ऑपरेशन से अब मुझे अच्छा फील हो रहा है, मैं बेहतर फील कर रहा हूँ। अभी नींद कैसी होती है आपकी? अभी नींद बहुत अच्छी आती है, मतलब एकदम रात को सोता हूँ पूरे रात, और सुबह फ्रेश होते हैं? सुबह मतलब फ्रेश होता हूँ। पहले क्या था, थकान और थी? पहले थकान होता था, अब थकान नहीं होता है। टाइमनेस बिल्कुल नहीं होती? एकदम टाइमली उठता हूँ। और कोई आपको प्रॉब्लम है, थ्रोट पेन हो रहा है, ऐसे कुछ नहीं, तकलीफ है ऐसा आपको? कुछ नहीं हुआ। वो पहले क्या तकलीफ हुई? पहले सर मेरे को खर्राटे बहुत आते थे हाँ। और साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम थी, ताकि वे जिससे सोलर को दिक्कत होती थी। वो ठीक है, खराटे बहुत बहुत आते थे। हाँ। और साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम थी, ताकि वे जिससे सोलर को दिक्कत होती थी। वो ठीक है, खराटे बहुत तेज आते थे आपको? अरे बहुत तेज आते थे, यहाँ से कम से कम 100 मीटर दूर से पता चल जाता था। सांस बीच में हो जाती है, ऐसे नींद खुल जाती है, ऐसा नींद मेरे को खुद को एहसास हो गया था, सांस रुक चलते चलते एकदम नींद खुल जाती, जोर से झटके टाइप जैसे ट्रैक्टर स्टार्ट होता है। या पैर बहुत मारते थे? हाँ, फिर कभी कभी नींद में झटके, बाकी ऐसा कुछ जी सर, नींद में चलते थे? नहीं, ऐसा कुछ नहीं। के दौरान कोई दिक्कत हुई आपको, तकलीफ हुई? ऑपरेशन के दौरान मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई, बढ़िया ऑपरेशन हुआ। हाँ। रिलैक्स अभी भी उसके बाद अभी कोई अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे को। अभी 4 दिन बाद आपके खराटे 50 से 60% रिड्यूस हो चुके हैं। अभी बहुत कम हो गए आपके? बहुत कम हो गए। अभी आपका 4 दिन हुआ है सर्जरी का? 4 दिन हुआ सर्जरी के, 4 दिन बाद 2 आज मेरी आवाज़ भी क्लियर है। एक महीना लगेगा आपको पूरा ठीक होने में?